नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता। इंडिया बायो हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि जड़ से सूखी खांसी और गले में जो खराश है उसको कैसे ख़त्म किया जाए। तो दोस्तों, उसके लिए हमें चाहिए होगा एक सिलबट्टा, नीम की कुछ पत्तियाँ, तुलसी की कुछ पत्तियाँ और मुलट्ठी और शहद। जैसे नीम की पत्तियों को हम अच्छी तरह सबसे पहले धो लेंगे, वॉश कर देंगे। जब इसे वॉश कर लेंगे अच्छी तरह, फिर हम इसे सिलबट्टे पे पीस लेंगे। जब नीम की पत्तियों को हम पीस लेंगे सिलबट्टे पे, फिर तुलसी की कुछ पत्तियां भी इसमें पीसेंगे। ये कड़वे तो होते हैं, लेकिन नीम की पत्तियां जो कड़वी तो होती है, लेकिन ये खांसी के लिए बहुत ही असरदार होती है। अब हम तुलसी को पीसेंगे। तुलसी भी दोस्तों हर घर में पाई जाती है, जैसे कि इसकी पूजा भी की जाती है, और जैसे ये खांसी के लिए और काफ़ी बीमारियों के लिए औषधि होती है ये। अब हम पीसेंगे मुलट्ठी को। जो है इसको इसी में ऐड कर देंगे, मुलट्ठी को भी ऐड करने के बाद सब एक जगह, फिर हम गैस जलाएंगे और गैस पर थोड़ा सा पानी चढ़ा देंगे हम टी केटल में। अब जो हमने पीस रखा है, जो जैसे नीम की पत्तियाँ, तुलसी की पत्तियाँ और मुलट्ठी जो है, इस पानी में डाल देंगे। इसको काढ़ा भी कहा जाता है दोस्तों। अब इसको हम जो है 2 से 4 मिनट बॉयल होने देंगे। इसको अच्छी तरह बॉयल होने देंगे ताकि इनका जो रसा है पानी में बिल्कुल मिक्स हो जाए। ये बहुत ही आसान तरीका है खांसी को दूर करने का और गले में जो खराश रहती है उससे राहत पाने का। पर यह है कि ये थोड़ा कड़वा होता है नीम की पत्तियां जो, इसलिए लोग ज़्यादा लाइक नहीं करते, खाते नहीं है इसको। पर ये बहुत ही असरदार होती है नीम, तुलसी, मुलट्ठी। अब इसको बॉईल हो रहे हैं। जब 2 से 3 मिनट जो पक जाएगी,
अभी ये बॉईल हो रहा है अच्छी तरह। अब इसको हम पकने देंगे और थोड़ा सा। चलिए ये रेडी हो गया है। अब 2 से 4 मिनट जो है ऑलरेडी हो ही गए हैं। अब हम इसे बंद कर देंगे और एक कप में जो है इसे निकाल लेंगे। इसका रसा जो है बिल्कुल दवाई की तरह है ये। अब ये कड़वा ना लगे इसलिए थोड़ा सा इसमें हम जो है शहद मिला देंगे। ये शहद है आधा चम्मच। ज़्यादा मीठा नहीं करेंगे ताकि इसका जो असर है प्रॉपर मिल सके गले में। तो इसमें हमने मीठा ही होता है, मुलट्ठी जो है जो हर घर में पाई जाती है जी। इससे और ज़्यादा जो है गला हमारा जो है खराश जो होती है वो ठीक हो जाती है। और नीम से तुलसी से जो हमारी खांसी है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब जो पीने के लिए रेडी है आपका काढ़ा। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक एंड शेयर इट। प्लीज़ click on bell icon. Latest video related to health tips. Take care, be healthy. Thank you. Bye bye.